दोस्तों देखिए बरसात हो रही है और आइए मैं आपको आज एक डे लिली और ब्लूम हुआ है दिखाता हूँ। ये देखिए, ये डे लिली एक वैरायटी है इंडियन गिवर, उसकी तरह पूरा है, जो कि रीब्लूमिंग है। ये आप देखिए बारिश हो रही है और यहाँ पर हमारा डे लिली ब्लूम हुआ है। डे लिली के साथ साथ और सारे फ्लावर खिल रहे हैं।